अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू योर मेडिकोस। कैसे हैं आप सब? मेरे खैरियत होंगे। आज हम लोग वीडियो बनाने लगे हैं ऑस्कल्टेशन ऑफ प्रीकॉर्डियम। इसके अंदर सबसे पहले हम लोग एपेक्स बीट को लोकेट कर लेंगे। वो हमने कैसे करना है कि जो हमारा डोमिनेंट हैंड राइट वाला वो इस तरह रखेंगे, थंब ऊपर वाली साइड पे होगा। आपने देख लेना है कि कहाँ पर आपको फील हो रही है। अगर यहाँ जैसे यहाँ पर फील हो रही है तो आप दूसरे हाथ से यहाँ पर ज़ीफी स्टर्नम को के साथ सेकेंड रिब होती है और इंटरकोस्टल स्पेस करते करते ऑलमोस्ट ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे आ जाएगा। जब आपको ये फील होगी उसके बाद आप स्टेथोस्कोप लगाएंगे और पहले आप डायफ्राम से चेक कर लेंगे। ये तो होगी हमारे पास इसकी माइट्रल वाल्व की। उसके बाद हम चेक कर लेंगे अयोटिक, पल्मोनरी और ट्राइकस्पिड। राइट साइड पे हमारे अयोटिक है। और एक चीज़ बताता चलो, जो एनाटोमिकल अयोटिक होता है ना वो राइट साइड लेफ़्ट साइड पे होता है, बट उसकी साउंड हमें राइट साइड पे सुनाई देती है। ये होगी अयोटिक की। फिर उसके बाद यहाँ पर पल्मोनरी, फिर ये थोड़ा सा नीचे आओ तो ये ट्राइकस्पिड है और माइट्रल हमने देख लिया था। एक दफ़ा आप डायफ्राम से चेक कर लें, एक दफ़ा आप बेल से चेक कर लें सबको। उसके बाद आपने पेशेंट को इंस्ट्रक्शन देनी है कि जब आप माइट्रल चेक करेंगे ना, माइट्रल वाल्व, तो आप पेशेंट को कहें कि आप अपने ना एक्सपायर करें, सांस को निकालें बैठ, फिर रोक लें उसको निकाल के। अब इसको आप एक दफ़ा इससे चेक कर लें, फिर दोबारा से इस तरह करें, फिर आप एक दफ़ा डायफ्राम से चेक कर लेंगे। ये हो गया माइट्रल वाल्व के लिए। अब जो बाकी वो है ना, उनकी साउंड्स आपने सिर्फ डायफ्राम से ही सुन लेनी है। इसके लिए आयोटिक के लिए आपने फिर आप मैन्यूवर देना है कि एक्सपायर करें और सांस रोक लें। ठीक है। अब क्या नाम है, पल्मोनरी और ट्राइकस्पिड के लिए आप उन पेशेंट को कहें कि सांस अपने अंदर रोक के रखना, इंस्पायर करें। तो ये हमारे पास मरमर साउंड थी। यहाँ पे एक चीज़ मैं मिस कर गया हूँ, वो ये है कि जो भी आपने सारी साउंड सुननी है ना, उसके अंदर साथ आपने ये करोटेड पल्स को दबा के रखना है। ये क्यों दबा के रखना है कि जो करोटेड पल्स की बीट और माइट्रल वाल्व की बीट है ना, तो ये साउंड जो पहले हमें सुनाई देगी साथ, वो होगी S1 साउंड। और डायफ्राम जो हम यूज़ कर रहे हैं ये S1 S2 के लिए, और जो बेल है वो S3 S4 साउंड के लिए। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। थैंक यू सो मच। जब हमने पेशेंट को इंस्ट्रक्शन देनी है ना कि मैन्यूवर वाली, तो उसके अंदर जो माइट्रल की साउंड है वो हम लोगों ने लाइंग पोजीशन में चेक कर लेनी है, लेकिन जो बाकी तीन साउंड्स है पल्मोनरी, अयोटिक और ट्राइकस्पिड वाली, वो आपने पेशेंट को सिटिंग पोजीशन में चेक करनी है।